ਆਲੀ ਵਾਲ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਹਾਂਜੀ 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 ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਭੈਣੇ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਇਹ ਅੱਜ ਜੀ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕੈਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਣਾ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾ ਭੈਣੇ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾ ਉਰੇ ਅਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਲੇਡੀ ਹੈ ਜੀ ਭੈਣੇ ਫੜੇ ਬੁਲਾਇਓ ਤੁਹਾਡੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਜੂਗੇ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਲੇਡੀ ਹੈ ਜੀ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਰੀ ਜਾਂਦੀ ਇਸ ਭੈਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਨਿਭਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਡਰ ਜਾਂਦੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੀ ਲੈਣਾ ਛੱਡੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆ ਜਾ ਭੈਣੇ ਆ ਜਾ ਲੈ ਬਾਹਰ ਲੈ ਭੈਣੇ ਵੀ ਛੱਡੋ ਜੀ ਆਪਾਂ ਕੀ ਲੈਣਾ ਹੈ ਨਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਆ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਭੈਣ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਜਾਣੇ ਅੱਜ ਆਲੀ ਵਾਲ ਪਿੰਡ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੰਬੜਾਂ ਰੋਡ 'ਤੇ ਹੀ ਆ ਹੰਬੜਾਂ ਟੂ ਸਿੱਧਵਾਂ ਬੇਟ ਰੋਡ 'ਤੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਰੋਡ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਜੀ ਇੱਧਰ ਦੀ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਜਲੰਧਰ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਮਹਿਤਪੁਰ ਵੱਲ ਦੀ ਉਸ ਰੋਡ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਇਹ ਇਹ ਭੈਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦੀ ਮਿਲੀ ਇਹਦੇ ਵਾਲ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਆ ਚੁੰਨੀ ਲਈ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਆਹੀ ਚੁੰਨੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲਈ ਹੋਈ ਹੈ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਆ ਹੈ ਨਾ ਇਕੱਲੀ ਹੋਈ ਤੁਰੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਚਲੋ ਵੈਸੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ 3-4 ਘੰਟਿਆਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ 25 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਫਿਰ ਇਹ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਕੱਲੀ ਤੁਰੀ ਜਾਂਦੀ ਭੈਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਰਾਹ 'ਚ ਦਿਖੀ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਸੀਰੀਅਸ ਲਿਆ ਗੱਡੀ ਰੋਕੀ ਵੀ 25-30 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਇਹ ਤੁਰ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਸਵੇਰ ਦੀ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਆ ਗਈ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਆ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਖੜਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਪੁੱਛ ਕੇ ਇਹ ਕੋਈ ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾਈ ਹੋ ਕੋਈ ਵਾਜਬ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬੋਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਚੁੱਪ ਆ ਬਸ ਜਿਵੇਂ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਬੋਲਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਵਾਲ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਇਹਦੇ ਭੈਣ ਦੇ ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਭੈਣ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੈ ਨਾ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਹ ਭੈਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਮਿਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਖਿਲਾਇਆ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਫਾਸਟ ਫੂਡ ਵਗੈਰਾ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਜੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫਰੈਂਡਲੀ ਮਾਹੌਲ ਹੋ ਸਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦੱਸੇ ਕੁਛ ਅਰੇ ਕੁਛ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਭੁੱਖੀ ਵੀ ਸੀ ਵਿਚਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਫਾਸਟ ਫੂਡ ਸੀਗਾ ਇੱਕ ਪਲੇਟ ਪੂਰਾ ਖਾ ਗਈ ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਮੈਦੇ ਜਿਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਆਮ ਬੰਦੇ ਤੋਂ 2-3 ਪੀਸ ਹੀ ਖਾ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇਹਨੇ ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਪਲੇਟ ਪੂਰੀ 7-8 ਪੀਸ ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਭੈਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗਾਈਡ ਕੀਤਾ ਵੀ ਭੈਣ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜੋ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੂਫ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਦੇਖੋ ਇਸ ਭੈਣ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਹਿੰਮਤ ਦਿਖਾਈ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਕਰੀਏ ਇਸ ਲੇਡੀਜ਼ ਦੇ ਲਈ ਇਕੱਲੀ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਦੋ ਜਾਨਾਂ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਗਰਮੀ ਇੰਨੀ ਆ ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਇੰਨੀ ਗਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਚੱਕਰ ਆਉਂਦੇ ਡਿੱਗਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਇਹ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਤਕਰੀਬ 7 ਮੰਥ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਸਾਡੀ ਸਮਝ ਆ 6-7 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਭੈਣੇ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਕਿੱਥੇ ਮਿਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਭੈਣ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਹੰਬੜਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਸਾਨੂੰ ਹੰਬੜਾਂ ਤੋਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਵਾਰੀ ਮਿਲੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਧਰ ਨੂੰ ਇਧਰੋਂ ਬੇਟ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਹੰਬੜਾਂ ਆਲੀਵਾਲ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਹੰਬੜਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਅੱਛਾ ਹੰਬੜਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਰਾਣਕੀ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪ ਵਾਲੇ ਕੋਲੇ ਕਿਤੇ ਹਾਂਜੀ ਰਾਣਕੀ ਅੱਡੇ ਕੋਲ ਮਿਲੇ ਉੱਥੇ ਮਿਲੇ ਟਾਇਲ ਫੈਕਟਰੀ ਕੋਲ ਓਕੇ ਓਕੇ ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਲੰਘ ਗਏ ਸਿੱਧਾ ਜਾ ਇਹ ਉਧਰ ਸਿੱਧਵਾਂ ਵੱਲ ਨੂੰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਦੋਂ ਹਾਂਜੀ ਉਧਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਸਿੱਧਵਾਂ ਬੇਟ ਚਲੇ ਗਏ ਅਸੀਂ 5 ਵਜੇ ਫਿਰ ਸਿੱਧਵਾਂ ਬੇਟ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ 25-26 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਸੇਖ ਤਲਵਾੜੇ ਕੋਲੇ ਓਕੇ ਸਿੱਧਵਾਂ ਬੇਟ ਤੇ ਜਮਾ ਨੇੜੇ ਜਾ ਕੇ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਜੀ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਮਿਲੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਦੇਖੀਏ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਗੱਡੀ ਰੋਕੀ ਹਾਂਜੀ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀ ਰੋਕੀ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪੁਣੀ ਪਿਲਾਇਆ ਖਿਲਾਇਆ ਪਿਲਾਇਆ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਬਹੁਤ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਅਸੀਂ ਬਸ ਸਵੇਰ ਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਲਿਬਾਸ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਜਿਸ ਕੇ ਵੀਰ ਜੀ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜੀ ਦਲਜੀਤ ਕੌਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਛੋਟੇ ਵੀਰ ਰੂਬਲ ਕਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਪੜਦਾ ਮੈਂ ਪੜਾ ਤੇ ਪਲੱਸ 2 ਕਰੀਏ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿੰਡ ਆਲੀ ਵਾਲਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਆਲੀ ਵਾਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂ ਭੈਣੇ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਸੁਰਈਆ ਅੱਜ ਕੁਰਸੀ ਲਿਆਓ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਲੈ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਆ ਜਾ ਭੈਣੇ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜੀ ਅੱਗੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਦੇਖਿਆ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਹੋਈ ਨੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਇੰਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਪੁੱਛਿਆ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਪੁੱਛਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਬੈਠ ਕੇ ਕੋਲੇ ਲੈ ਕੇ
देखो ये वाहेगुरु की कृपा से बहुत बारी ये चीज अजमाई है भी इतने साडे कोले भैण भरा आउंदे हुण कल ही वीरे नूं कपूरियां तों लैके आए थे मैंटली अपसेट से बाई वो है ना किसी ने गुलाम बना के रखा हुआ थी तो उसकी हालत बहुत माड़ी थी वो वीरे उन्होंने दो दिन उत्थे रहा उन्होंने पिंड वो कहिंदे बोल के बस एको ही गल कही जांदा सी गुजरा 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 तो होर कुछ भी नहीं दस रहा इतने वो वीरा आया उन्हें सानू अपना पिंड का नाम अपना नाम पिता जी का नाम मां का नाम सारा कुछ दस्या हूँ आप पानी पिलाओ सुरैया कैसी है बहन ठीक है सुरैया जी दीदी सुरैया तुम्हारा नाम है तुम्हारे पति का नाम क्या है हम भाई हैं तेरे भाई हैं घबराना नहीं है हम क्या है भाई हैं तुम्हारे तू बहन है हमारी बहन किला ले आई उसे कहता किला चक लिया वीर सामने पे होने थे क्या नाम है तुम्हारा तुम्हारा नाम क्या है बहन ए दीदी क्या नाम है नाम क्या है हैं क्या नाम है तुम्हारा हैं सुरैया पति का नाम है पति है तुम्हारा पति है जी केला खाओगी हैं पति का नाम क्या है पानी आया नहीं पति का नाम क्या है पति का की नाम भेने भेने कितों नहीं रहने वाली तू तेरा परिवार कहाँ पे रहता है परिवार है बच्चे हैं तुम्हारे और बच्चे हैं तुम्हारे हैं कितने बच्चे हैं दीदी कितने बच्चे हैं ये लो केला खा लो पहले पानी पी लो पीता और पीना पानी केला खाओगी हैं केला खा लो केला इसमें ताकत होती है ले कापी पहन ले फल लगे तुम्हारा नाम है सुरैया ठीक है सुरैया तुम्हारे कितने बच्चे हैं दो क्या नाम है बच्चे का बड़े बेटे का बड़े बच्चे का नाम क्या है बेटा या बेटी है सुरैया हैं क्या नाम है क्या बेटी है बेटी बेटी का नाम क्या है तुम्हारी बेटी का नाम क्या है बहन ए दीदी क्या नाम है बेटी का वाहेगुरु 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 कर सतनाम करता केला खा लो पहले केला खा लो बहन प्रसाद है जी देखो ये भैन जी अज कित रात को मान लो उ सड़क से तुरी फिरते रहते किसी पास होर ए मूँह हो जाता है ना बाकी सानू कुछ ज़्यादा कहन की लड़ नहीं समाज साडा कि सारे जानते हैं पर उस वेले जो न्यूज़ पेपर खोलते हैं वो किस तरह दबर पढ़ते हैं अभी हर रोज़ भी सारिया सारे की भली भांत असी वाकफ हाँ जाणू हाँ सारे है ना इधर आज भी जो पिछे आज सारे जने ना है पिछे आज आज भैन इधर पिछे आज तो पर जे कोई आप पहलकदमी करिए आप एक जो छोटी जी कोशिश करिए जिदा दलजीत कौर दलजीत कौर भैन ने तो रूबल ने इस माँ पुत ने अपना फर्ज निभाया अज तो आप बहुत सारिया जिंदगी बचा सकते हैं आप बहुत सारे लोगों उस दुर्दशा उस हालातों चो बचा सकते हैं जिन्हों नरक कहा जाता अज भैन सुरैया साढ़े को पहुंची आ तो यदा घर लभण लिए प्लीज़ वीडियो में शेयर करो सब तो बड़ा काम सब तो पहला काम तो यही आ भी वीडियो में शेयर करो तो जे कोई पहचान तो असी नंबर भी दिता हुआ कैप्शन के प्लीज़ साढ़े इस नंबर से हुणे संपर्क करो ये भैन सानू सिद्धवा बेट रोड से मिली है सिद्धवा बेट टू हंबड़ा जिहड़ा अपना लुधियाने तो सिद्धवा बेट नू सिद्धवा बेट तो मैतपुर मैतपुर तो अगे जलंधर नू रोड जाती है तो उत्तों सिद्धवा बेट टू अपने इधर जगराओ वालों भी जाती है रोड अगे सीधी धर्मकोट वालों जाती है जी वह मोगे वालों जाती है जी किशनपुरे वालों जाती है उस रोड के उत्ते भैन इन्हों मिली आ हो सकता इन्हों की हुण मान लो कोई इस तरह की हालत होवे घरों इस इदा क्योंकि ये भी है नहीं भी दस बहुत दिनों तो घरों निकले हुए आ क्योंकि इन्हों के कपड़िया की हालत दसदी है भी ये अज भलकी घरों आए हैं कि
ਜਾਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਹੀ ਗਏ ਆ ਘਰੋਂ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਕਿਤੇ ਗਏ ਹੋਏ ਨਿਕਲੇ ਹੋਏ ਘਰੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਸੜਕ 'ਤੇ ਸੌਂਦਾ ਜਾਂ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਬਹੁਤ ਗੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਇਹਦੇ ਭੈਣ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੇ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਇਹ ਜਾ ਕਿੱਥੇ ਰਹੀ ਸੀ? 15-20-25 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਤੁਰ ਕੇ ਇਸ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਲ ਸੀ। ਉਸੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਲੱਭਣ ਲਈ ਫਿਰ ਦਲਜੀਤ ਭੈਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ, ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜੀ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ। ਅਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸਾਡੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਹੰਬੜਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣਦਾ, ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਹੰਬੜਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਹੈ ਨਾ, ਹੰਬੜਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਭੈਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਲੇ, ਜਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਤੋਂ ਹੈਬ ਵਾਲੇ ਏਰੀਏ ਤੋਂ ਇੱਧਰੋਂ ਤੁਰ ਕੇ ਗਈ ਹੋਵੇ ਸ਼ਹਿਰਕੇ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਜਾਂ ਇਹ ਮੰਨ ਲਓ ਉੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਹੋਣ, ਸਿੱਧਵਾਂ ਵੇਟ ਤੋਂ ਹੀ ਹੋਣ ਸ਼ਹਿਰਕੇ ਤੋਂ, ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਲੀਜ਼ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕੋਈ ਭੈਣ ਭਰਾ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਦੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਗਰੁੱਪਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵੋ, ਤਾਂ ਜੋ ਇਹ ਸੁਰੱਈਆ ਨਾਂ ਦੱਸਦੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੁਰੱਈਆ ਜਹਾਂ ਪੇ ਲਿਖ ਦਿਉ ਆਪਣਾ ਨਾਮ, ਇੱਧਰ ਲਿਖ ਦਿਉ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਲਿਖ ਦਿਉ, ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਲਿਖ ਦਿਉ, ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਲਿਖ ਦਿਉ ਬੇਟਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲਿਖ ਦਿਓ ਸੁਰੱਈਆ। ਇਹ ਭੈਣ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਸੜਕ ਤੋਂ ਮਿਲੀ ਇਹ ਭੈਣ, ਅਤੇ ਸੜਕ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਵੀ ਉਹਦੀ ਹਾਲਤ ਵੀ ਉਹ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਆ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ ਦੇਖੋ ਭੈਣ ਹੋਣੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਿਖ ਪਾ ਰਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਜੇ ਕਿਆ ਹੈ ਸੁਰੱਈਆ, ਜੇ ਕਿਆ ਲਿਖਾ ਹੈ, ਹੈ ਸੁਰੱਈਆ ਕਿਆ ਲਿਖਾ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਕੋਈ ਕੰਨੜ ਭਾਸ਼ਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ? ਚਲੋ ਤੁਮ ਬਤਾਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਤੀ ਦਾ ਨਾਮ, ਪਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਸੁਰੱਈਆ ਬਹਿਣ, ਬਹਿਣ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਤਰਫ, ਬਹਿਣ ਇਹ ਬਹਿਣ, ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਸੁਰੱਈਆ। ਸੁਰੱਈਆ ਕੇ ਬੇਟੀ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿਆ ਹੈ? ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਕਿਆ ਹੈ? ਊਂਚਾ ਬੋਲੋ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਊਂਚਾ ਬੋਲੋ ਬਹਿਣ, ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ? ਬਿਸ਼ਨੀ ਕਿਆ? ਬਿਸ਼ਨੂ ਹੈ? ਕਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਬਿਸ਼ਨੂ? ਕੌਣ ਹੈ ਬਿਸ਼ਨੂ? ਪਤੀ ਬੇਟਾ, ਪਤੀ ਬਿਸ਼ਨੂ ਕੌਣ ਹੈ? ਬਿਸ਼ਨੂ ਪਤੀ ਹੈ, ਬੇਟਾ ਹੈ, ਬਾਪ ਹੈ, ਬਾਪ ਪਿਤਾ ਜੀ ਹੈ, ਬਿਸ਼ਨੂ ਕੌਣ ਹੈ? ਦੀਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਹੈ? ਬੱਚੇ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ? ਕਿਤਨੇ ਬੱਚੇ ਹੈ? ਕਿਤਨੇ ਬੱਚੇ ਹੈ? ਹੈਂ ਕਿਆ? ਕਿਤਨੇ ਬੱਚੇ ਹੈ? ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਬਹਿਣ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਤਰਫ, ਇਹ ਦੀਦੀ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਹੈ? ਬੱਚਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ? ਬਹਿਣ ਜੀ ਬੋਲੀਏਗਾ ਥੋੜ੍ਹਾ, ਇਹ ਬਹਿਣ ਬੱਚੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਤੁਹਾਡਾ ਗਾਓਂ ਕੌਣ ਸਾ ਹੈ? ਕਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪਰਿਵਾਰ ਕਹਾਂ ਪੇ ਰਹਿਤਾ ਹੈ? ਜੁੱਗੀ ਮੇਂ ਰਹਿਤੇ ਹੋ? ਜੁੱਗੀ ਮੇਂ ਹੈ? ਕੌਣ ਸੀ ਬਸਤੀ ਮੇਂ ਰਹਿਤੇ ਹੋ? ਇਹ ਬਹਿਣ ਬਹਿਣ ਹੈ ਕਹਾਂ ਪੇ ਰਹਿਤੇ ਹੋ? ਹੰਬੜਾ ਰਹਿਤੇ ਹੋ ਕਹਾਂ? ਬਹਿਣ ਜੀ ਇਹ ਬਹਿਣ, ਮੈਂ ਕਿਆ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਛੋਟੀ ਬਹਿਣ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੂੰ? ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਈ ਹੂੰ, ਭਾਈ ਹੂੰ ਹੈ? ਹਾਂ ਮੈਂ ਭਾਈ ਲੱਗੂ ਤੇਰਾ, ਭਾਈ ਕੋ ਬਤਾਏਗੀ ਨਹੀਂ ਸਾਰੀ ਬਾਤ? ਫੈਕਟਰੀ ਮੇਂ ਕਾਮ ਕਰਤੇ? ਫੈਕਟਰੀ ਮੇਂ ਕਹਾਂ ਪੇ? ਕੌਣ ਸੀ ਫੈਕਟਰੀ ਮੇਂ ਕਾਮ ਕਰਤੀ? ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਕਿਆ ਕਰਤੀ ਹੈ? ਬਹਿਣ ਜੀ ਇਹ ਸੁਰੱਈਆ, ਸੁਰੱਈਆ ਬੇਟੀ ਕਿਆ ਕਰਤੀ ਹੈ? ਬੇਟੀ ਬੇਟੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਬੇਟੀ ਹੈ? ਬੇਟੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਨਹੀਂ ਹੈ? ਬੇਟਾ ਹੈ? ਬੇਟਾ ਬੇਟਾ ਹੈ? ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਬੇਟੇ ਕਾ? ਹੈਂ ਕਿਆ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ? ਕਿਆ ਅਕਸ਼ਨਾ ਹੈ? ਕਿਆ ਅਕਸ਼ਨਾ? ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ? ਮੁਸਲਿਮ ਹੋ ਤੁਮ? ਮੁਸਲਿਮਾਨ ਹੈ? ਹਾਂ ਪੂਰਾ ਨਾਮ ਬਤਾਓ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਕਾ, ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ? ਬਹਿਣ
तुम्हारा निकाह हुआ है? निकाह तुम्हारा निकाह हुआ था या फेरे हुए थे? शादी हुई तुम्हारी? तुम्हारे यहाँ सिंदूर डालते थे मंगलसूत्र? कहाँ पे है तुम्हारा मंगलसूत्र? हैं? ये सुरैया, सुरैया तुम्हारे कितने भैया हैं? भाई हैं तुम्हारे? खाला है? खाला, खाला है? अम्मी का नाम क्या है? अम्मी, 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 हे बहन, अम्मी, अम्मी का नाम क्या है? हैं? क्या वाक्सिनी ना? क्या अब्बा का नाम क्या है? अब्बा का, हे बहन, अब्बा का नाम, बहन जी, अब्बा का नाम क्या है? अब्बा का, बहन इधर देखो, मेरी तरफ, इस तरफ देखो, मेरी तरफ देखो बहन, अब्बा का नाम क्या है? अब्बा का है, अब्बा का नाम क्या है? तुम्हारे हाथ पे कहीं कुछ लिखा है? नहीं। कोई निशानी नहीं, नहीं। क्या काम करती हो बहन? ये काम क्या करती हो? कहीं चलाती, क्या काम करती थी? हैं? सुरैया क्या काम करती हो? ए सुरैया, सुरैया, ए सुरैया क्या काम करती हो? सुरैया क्या काम करती हो? बहन जी, ओ बहन जी क्या काम करती हो? बहन बोल दो, प्लीज बोलो, हम तुम्हारे भाई हैं। क्या हैं? भाई हैं हम तुम्हारे भाई। जहाँ पे चोट लगी हुई है सिर पे? चोट लगी है यहाँ? हैं? सिर में चोट लगी हुई है कहीं? कहाँ पे? ये घूमपड़ से हुए हुए हैं, ये क्या है? चोट लगी हुई है जहाँ पे? मारा था किसी ने? हैं? किसने मारा था? किसने मारा था? हैं? जहाँ पे किसने मारा? ओ दीदी किसने मारा इधर? हैं दीदी किसने मारा? दीदी जहाँ पे मारा किसी ने? ये ए बहन जी मारा किसी ने? हैं? बोलो सुरैया, बोलोगी नहीं? बात करो सारे। ए बहन बात तो करो ना, थोड़ा मुरो साइड तीन हो जो मैडम भाई, साइड तीन हो जो। सुरैया बात सुनो मेरी, कहाँ के रहने वाली हो तुम? बताओगे कि नहीं बताओगी? बताना है, घर जाना चाहती हो? घर जाना है, घर जाना है, अम्मा अबू के पास जाना है? ए सुरैया बेटे के पास जाना है? ए सुरैया बहन अम्मा अबू के पास जाना चाहती है? जाना है? तू किसको मानती है? भगवान कौन है सुरैया? कौन सा भगवान है? कहाँ जाती हो तुम? मुसलमान क्या? कहाँ जाती हो? मस्जिद में नमाज पढ़नी आती है? हैं? सलाम वालेकुम बहन, सलाम वालेकुम। हैं? सलाम वालेकुम बहन, वापस जवाब दो ना, सलाम वालेकुम। बहन जी सलाम वालेकुम। ओ दीदी इधर देखो, इधर इधर, सलाम वालेकुम। हैं? जिनके वालेकुम सलाम किया है नहीं, मतलब आम हिंदू बंदे बच्चे ने कहना ही नहीं होता ये गल, जिन्होंने रिप्लाई किया है ना। पैने ओ पैने डरना घबराना नहीं है, हम तुम्हारे भाई हैं, जे बहन हैं, जे सब अपने घर के लोग हैं। इधर इधर घर है हमारा, जहाँ पे हम लोगों की सेवा करते हैं,
जिन लोगों का घर नहीं मिलता ना उनका घर ढूंढते हैं, उनको घर पहुंचा देते हैं। तुम घर जाना चाहती हो, अपने घर जाना चाहती हो, शौहर के पास, अपने शौहर के पास जाना है? ए बहन, शौहर के पास जाना है, जाना है अपने पति के पास? ए दीदी, जाना है शौहर के पास? मैं क्या पूछ रहा हूँ, जाना है? है जाना है? क्या नाम है उनका, उनका नाम क्या है, उनका नाम क्या है? सलाम वालेकुम, सलाम वालेकुम। हैं क्या नमाज पढ़ना आता है? पढ़ो नमाज, पढ़ के दिखाओ, नमाज का टाइम हो गया, नमाज पढ़ के दिखाओ, पढ़ो नमाज, तकसीम करो, चलो। हे दीदी पढ़ो, आज क्या है पता है? ईद है, ईद मुबारक है आपको। दीदी आज क्या है? ए दीदी आज क्या है? बहन आज क्या है, आज क्या है? ए बहन क्या है आज? सीता भैन होने के तो भैन तुम पूछ के देखो, मड़ा जाके गल करो, तुम करो गल नेड़े होके, मड़ा पूछो ना उन्होंने की है, शायद थोनू दसे। पूछो सत श्रीकाल जी। बच्चे है? है बेटा है, बेटा है ना। बेटे का नाम क्या है? बेटी है, बेटी का नाम क्या है? आते कर जगह। अम्मी है, अम्मी, अम्मी का नाम क्या है? अब्बू का नाम, अम्मी का, अब्बू का नाम बताओ बेटा। ए दीदी अम्मी अब्बू का नाम बताओ दीदी जी। अम्मी का नाम क्या है? अम्मी का नाम क्या है? अम्मी नहीं है, मर्जी ना। अम्मी का नाम फिर से बोलो, क्या नाम है? अम्मी का नाम क्या है? दोबारा बोलो, फिर से बोलो, फिर से बोलो, बोलो। बताओ बताओ, मैं बड़ी बहन हूँ ना, है ना? क्या है? अब्बू का नाम बता दो फिर। बहन को नहीं बताना है? ये देखो सभी बहन है, है ना? गांव का नाम बता दो, गांव का नाम। कहाँ रहते हो है? क्या नाम है, है? क्या असलेदी? ठीक है, जिला कौन सा है जी? कहाँ पड़ता है? यूपी में, बिहार में, आसाम में, कहाँ पड़ता है? कहाँ पड़ता है? एमपी में पड़ता है, यूपी में पड़ता है, आसाम में पड़ता है, बिहार में पड़ता है, गुजरात में पड़ता है, कहाँ पड़ता है? हैं कहाँ पड़ता है दीदी? हे बहन गांव का नाम दोबारा बोलो, दोबारा बोलो गांव का नाम, मैं लिखना है इधर, बोलना दोबारा, बोल दो गांव का नाम, बोल दो, लिखते हैं। क्या लिखा जी, क्या लिखा तूने जी? कौन सी भाषा है? कन्नड़ है, कन्नड़ भाषा है, तेलुगु है, क्या है? पता की लिखे जी, नहीं दोबारा लिखे तो हिंदी में, इंग्लिश आती है लिखनी, अंग्रेजी लिखनी आती है? अंग्रेजी में या हिंदी में लिख दो। पेन फड़न का तरीका तो देखो जी, तो है पढ़िया लिखिया वाला काम ही है ना, तो पर जी आ लैंग्वेज लिख रही है ये, जहाँ तो फिर मान लो हैगी कोई तमिल या मराठी
ਕਹਿੰਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਭਾਸ਼ਾ ਪਾ ਲਿਖ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੀ ਕਾਫੀ ਇੱਥੇ ਕੰਨੜ ਆ ਮਲਿਆਲਮ ਆ ਮਰਾਠੀ ਆ ਹਾਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੀ ਕਿਆ ਲਿਖਿਆ ਦੀਦੀ ਹੈ ਕਿਸਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਕਿਆ ਲਿਖਿਆ ਤੂਨੇ हाँ नाम भी लिख दो अपना नाम लिख दो इधर अम्मी का नाम लिख दो अब्बू का नाम लिख दो अपना नाम लिखो कुत्ते लड़ पे मरा देखियो बाहर कल जे तो कुछ भी नहीं है दीदी तुम्हारा नाम बोलो तुम नाम क्या है तुम्हारा है सुरैया एक सुरैया नाम सही दस दी है सुरैया है ना ये भी गलत है गलत लिखा है सो ऊपर होड़ा पाऊं अब तुम्हारे पति का नाम क्या है शौहर शौहर तुम्हारा है बुदम क्या नाम बुदम बुदम है उसका नाम मारता था बहुत मारता था तेरे को मारता पीटता था तेरे को मारता था पति हैं मर बताना चाहोगे आप किसी को इनके साथ जाके अकेले में बात करोगी कहीं और बैठ कर अकेले में बात करें क्या करोगी आपके साथ बताओगी सारी बात बताओगे मुझे आप ये बच्चा किसका है इसके पति का पिता का नाम क्या है पता है तुम्हारा परिवार कहाँ रहता है अभी बहन हैं बताओगी अरे घबरा क्यों रही है हम सारे परिवार के मेंबर हैं तुम्हारे पानी पीना किसी पंजाबी की गल करनी है ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਤਾਂ ਜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਡਿਪਰੈਸਡ ਆ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਦੱਸ ਰਹੀ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਭੈਣ सुरैया इधर आओ बस इधर आओ बस बस इतना लाइट लगे इधर आओ बस बस जो दीदी है ना दिवाली ਉਹ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਇਧਰ ਆਓ ਜੇਬ ਵਾਲੀ ਦੀਦੀ ਹੈ ਨਾ ਜੋ ਜੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਦੀਦੀ ਹੈ ਸਭ ਕੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਦੀਦੀ ਹੈ ਜੇ ਕਿਆ ਕਰੇਂਗੇ ਤੇਰੇ ਕੋ ਤੇਰੇ ਘਰ ਪੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਗੇ ਜੀ ਘਰ ਪੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਨਾ ਤੂੰ ਘਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹੋ ਬਤਾ ਦੋ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹਤੇ ਫਿਰ ਆਪ ਯਹਾਂ ਪੇ ਰਹਿ ਸਕਤੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਗੇ ਹਮ ਆਪਕੋ ਭੇਜੇਂਗੇ ਨਹੀਂ ਵਹਾਂ ਪੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਘਰ ਸੇ ਭਾਗ ਕੇ ਆਈ ਹੋ ਘਰ ਸੇ ਹੈਂ मुझे बताओ आप ठीक मारते पीटता था कोई हम फिर किसी को नहीं बताएंगे कि आप हमारे पास हो ठीक है चुपचाप से यहीं पे रह जाना यहीं पे रहने अच्छा सा खाना अच्छे से कपड़े है ना बताओ रहोगे यहाँ पे
रहना इधर, यहाँ पे रहोगे ना हमारे साथ? ए सुरैया रहोगी? रहोगे यहाँ पे? अगर वो आपको मारते हैं आपको नहीं भेजेंगे, हम उनको बताएंगे भी नहीं कि आप हमारे पास हो, ठीक है ना? ए सुरैया किसी को भी नहीं बताएंगे कि आप यहाँ पे हो, हैं? रहोगी इधर? यहाँ पे रहोगे आप हमारे साथ? हम यहाँ पे सभी है ना, कुछ चाहिए होगा, कुछ खाना होगा, हम देंगे ना आपको। कल को बच्चा, कल को बच्चा होने वाला है, हम इसके मामा बनेंगे बच्चे के, मैं मौसी बन जाऊंगी, है ना? कितने अच्छे रिश्ते बन जाएंगे तेरे को मालूम है? नहीं जाना, हम नहीं जाएंगे आपके घर, नहीं जाएंगे, ठीक है ना? नहीं जाना चाहती घर? नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे, यहाँ पे रहेंगे, ठीक है? पर हमें बता दो बेटा, हमें पता तो चल जाए ना अभी आप कहाँ से हो, आप कहाँ से हो, कैसे हो, कोई मारता था आपको है? कोई मारता था आपको? बता दो, हम फिर उसको नहीं बताएंगे, किसी को भी नहीं पता चलेगा। आप यहाँ पे अच्छे से रहना, खूब खाना पीना, रहोगे आप यहाँ पे हमारे साथ रहोगे ना? कुछ हुआ था क्या आपके साथ? अभी नहीं बताना, चलो कोई बात नहीं, कल बता दोगे फिर आप हमें सब कुछ ठीक ठीक से, है ना? तो मेडिसिन भी होगी, सब कुछ खाने को भी मिलेगा, है ना? अच्छे से रहेंगे यहाँ पे सब लोग मिलजुल के, छोटे छोटे बच्चे भी हैं, आप घबराना नहीं, ठीक है ना? मैं आपकी छोटी बहन जैसी हूँ ना, आप मुझे बता सकते हो। अगर आपको किसी को नहीं बताना, हम नहीं बताएंगे, किसी को भी नहीं बताएंगे कि आप यहाँ पे हो, ठीक है ना? कोई यहाँ पे आपको कुछ नहीं कर पाएगा, ये भाई है ना, कुछ करने नहीं देंगे ये, ठीक है ना? आप यहाँ पे सुरक्षित हो, बिल्कुल सेफ है। बहन हो ना, आप मेरी बहन हो ना, मानते हो ना मुझे बहन है? सुरैया, आप सुरैया हो या कुछ और नाम है आपका? नहीं बताना अभी। कुछ खाओगे? मीठा खाओगे? मैं चॉकलेट लेके आऊँ, खाओगे? मैं लेके आई हूँ चॉकलेट, नहीं खाना? नहीं खाना, चलो कोई बात नहीं, ना खाओ फिर, ठीक है? पैसे चाहिए दीदी तेरे को? पैसे चाहिए? पैसा लोगे आप? ले लो, पैसे ले लो, पैसे लो, पैसे चाहिए ले लो पैसे, क्या करोगी पैसे से? इनका क्या खाओगे आप? कितना पैसा है जी? कितने कितने मिलके मुझे बताओ, मुझे तो पता नहीं चला कितने है। सारे पैसे ले लोगी? थोड़े हमें भी दे दो, थोड़े तुम रख लो, आधे आधे कर लेते हैं। क्या करना है इतने सारे पैसों का? शॉपिंग करनी है? ए सुरैया, पैसे का क्या करेगी? क्या करेगी पैसे का बता दे। कपड़ा लेगी? कपड़ा, खाना, बच्चों के लिए खाना लेना है। क्या लोगी बोलो? बच्चे हैं घर पे कोई, और छोटा बड़ा, कोई बेटी कोई बेटा, कोई बच्चे हैं आपके कि नहीं है? सुरैया जी, कितने पैसे जो अभी दिए तेरे को मैंने, कितने पैसे हैं जी? गिन लिए तूने? ए भाई दीदी, कितने पैसे हैं जी? कितने पैसे बताओ, गिन के कितने? हम तभी देंगे, गिनती करके बताओ हमें कितना पैसा है जी। कितने बने ये? गिनती करो, एक दो तीन और चार, चार, और ये फिर कितने बन गए? एक नोट कितने पैसे का है जी? ये कितने का है? ये कितने लिखे हुए हैं? ये कितने लिखे हुए हैं? 100 200 कितने हैं ये? आरी बैठते मैं लगता पाजी ना दी भाषा कोई भाषा ही हो रहा है, क्योंकि आप तुम्हारे को हिंदी आती है? हिंदी, हिंदी समझ में आती है आपको? हिंदी आती है? हिंदी आती है? हिंदी थोड़ी, हिंदी आती है? थोड़ी सी है। ये कितने का नोट है? 200 का नोट है या 300 का नोट है? कितने का नोट है जी? है 100 का? ठीक है ठीक है। तुम्हारे पति हिंदी बोलते हैं? शोहर तुम्हारा, ससुराल तुम्हारे हिंदी बोलते हैं? ससुराल वाले तुम्हारा मायका कौन सी भाषा बोलता है तुम्हारा मायका? क्योंकि मातृभाषा कोई हो रहा तुम्हारे को बच्चा होने वाला है? बच्चा होने वाला है? पता है तुझे कि तेरे, तुझे बच्चा होने वाला है? पता है तुझे? पता है बच्चा है? है ना? बच्चा नहीं है? बच्चा नहीं है? बच्चा नहीं है यहाँ पे? तुम्हारा पति है? तुम्हारे जी बच्चा होने वाला नहीं है बच्चा यहाँ पे? अच्छा, पेट में बच्चा नहीं है? ऐसे ही पेट है या कुछ दुखता है या कुछ है, बताओ मुझे, बताओ बेटा, बच्चा होने वाला है? बहन
सुरैया बच्चा होने वाला है, है? नहाओगी कपड़े नहा दे, अच्छे से कपड़े पहनोगे, नहाई धोई करोगे, हैं? नहाना है, कपड़े दे दे नए वाले, फिर नहा लोगी दीदी, हैं? हैं? क्या घर जाके नहाएगी वहां पे, नहा लोगे बाथरूम में, हैं? भेज दे अभी बाथरूम में, जाओ बाथरूम में जाओ, वो सामने बाथरूम में जाओ, जाओ गलाब्स दियो पहन उन्होंने बने। सत श्रीकाल जी, सत श्रीकाल, सत श्रीकाल, आ जाओ जी माड़ा देख लियो, नाले प्रेगनेंसी टेस्ट कर लियो माड़ा जहा, देख के पता लग जाता जिमें ना माड़ा देखियो। तो कुल मिला के जी है ना सुरैया नाम दस दी अपना भैन, पति का नाम ज अपने पिता का नाम ज बेटे का नाम बच्चे का नाम कुछ नहीं दस रही, छोटी लाइट दे दो उन्होंने अंदर ले आने, जो लाइट जगा दो अंदर रह गई चानन, छोटी लाइट लिया वाली मैं तो लाइट जगाया अंदरों, छोटी लाइट कटी नहीं, छोटी लाइट दे दे है कटी उधर, चलो तो जाने कि कुछ भी दस नहीं पा रही हो हूँ, जाना शौक के बेच कि कई बार कुछ हालात इदा के बने होंगे साढ़े को, कई बार इदा के केस आते हैं भी वह दसने नहीं चाहते होंगे, क्योंकि वह नहीं चाहते होंगे भी असं घरें जाइए वापस, भी जे असी अपना एड्रैस दसागे नाम दसागे सानू इन्होंने वापस घर भेज देना, साढ़े ने कई बार इदा होया जिसे खास करके फीमेल नाल भी वह अपना एड्रैस ही नहीं दसते, इस करके भी उन्होंने घर ना भेजा जाए, हो सकता इस तरह का कोई ये बेचारी के नाल होया हो, प्रैगनेंट है या नहीं है पर देखने प्रैगनेंट लग रहे हैं, तो वह कल अल्ट्रासाउंड वगैरह हो जाऊगी, टेस्ट हो जाएंगे पता लग जाऊगा, बाकी कुदरत तो ही बेस्टर आए हुए थी भैन होनी है ना, वह भी साढ़े नाल हेल्प करा रहे हैं, उन्होंने भी काफ़ी नॉलेज है इस चीज़ की। तो दूसरा धन्यवाद आ दलजीत कौर भैन का, यह मुंडा रूबल बैठा जिहड़े इन्हों लैके आए रोड साइड तो है ना, रास्ते जाते नू देखो आप अक्सर सड़क के उपर द निकलते हैं, आपको बहुत सारे लोग मिलते हैं, हर बंदा आप इन्नी काली दे विच इन्नी दौड़ च लग्या होया वा भी उन्होंने अपने आप तो ही बेल नहीं मिलती, पर इन्होंने देखो किड्डी जिम्मेवारी का काम किया भी, इन्होंने सवेरे देखा भी एक लेडी तुरी जाती है सड़क के उत्ते, आम निगाह भी आ लेडी तुरी जा रही है, कोई सड़क के उपर सिर तो बाल कटे हुए थे, शायद यही अट्रैक्शन का कारण रहा हो बाल कटे हुए थे वो, पर पता नहीं किदा भैन नूं फिर याद रह गई वो गल ना भी इन्हें सवेरे हंबड़ा देखिया इनू, तो शाम को इनू सिद्धवा वेट देखिया तुरी जाती सड़क के उत्ते इन्नी गर्मी च, तो फिर सीरीयस ली गल भी एड्डी दूर कुड़ी ये प्रैगनेंट हैगी है, करीब सत छे सत्त महीनों की प्रैगनेंट लगती है देखने नूं भैन हो भी एड्डी दूर तुर के आई आ भी कितों आई आ, तो इन्होंने खड़ा के पुछया बुलाया तो वह बोली नहीं, चुप मिट्टी ना धूड़ नाल लिबड़े हुए कप पैर पूर सारे है ना पजामा वह पाया होया, तो फिर भैन उन्होंने साढ़े ना संपर्क किया, उन्होंने खाण नूं दिता कुछ लैके, काफ़ी बुलाने की कोशिश की, पुछण की कोशिश की, भैने कुछ भी नहीं दस्या उत्थे तुहानूं जे मैं सुरैया ना लिया इन्हें इत्थे उत्थे नहीं लिया, नहीं वीर जी थोड़े कोले आके इन्हां ने नाम लिया, साडे कोल तां बिलकुल नहीं बोले, तुसीं पुछी गए तेरा नाम की है, 5 बजे तुसीं इहदे नाल ही आ कॉन्टैक्ट लेके इन्हूं बैठे रहे पुछदे रहे सारा कुछ, खिलाया भी उत्थे ना, हाँ जी खिलाया भी, कोल्ड ड्रिंक भी पिलाया, इन्हें कोई चीज मांग के खाधी हो जा कुछ, कुछ भी नहीं, नहीं जी नहीं, मैं चुप ही सी, हाँ जी बोले नहीं, दो घंटे पहला भी लोग उधर बहुत घट आवाजाई आले ने, क्योंकि खेतां खूतां आले ज्यादा जां लोग निकलदे ने, वो रोड मान लो एक सैकेंड रोड आ, लोग ज़्यादा बड़ा रोड जाना पसंद करते हैं जां किद्दां है ना, तो उस रोड के उत्ते बहुत घट लोग विचरते हैं जिहड़े रोड से भैन होना वो सुरैया मिली आ, पर हुण इन्हां ने अपनी जिम्मेवारी निभाती आ,
हूँ आप अपनी जिम्मेवारी निभाईए, आप वीडियो नू शेयर करिए ते इहदा घर लभ सकीए। सुरैया किहड़े हालातां च निकल के इत्थे तक पहुंची आ, उहदे पेट दे विच जिहड़ा बच्चा वा उहदा बाप शायद अपनी वाइफ नू लभदा फिरदा होवे, शायद इहदा इहदी मदर इहदी अम्मी इन्ना क समझ लगी आ वी उह मुस्लिम आ कुड़ी, है ना, क्योंकि जिन्नी क सुरैया एक नाम भी मुस्लिम नाम आ। फिर दूसरा जदों नू मैं सलाम वालेकम कहा तो उन्होंने वालेकम सलाम कहा, मतलब ये भी समझ मुस्लिम लड़की नू हो सकती है, एक इत्थे होर किसी नू भी आपां कहीए शायद उन्हों ये समझ ना आवे भी इहदा रिप्लाई की करना। तो फिर कुछ दस भी रहे आ, उन्होंने पूछा जो भी मुस्लिम आ तुसीं, उह कहिंदी हाँ मैं मुस्लिम हाँ। बाकी वाहेगुरु मेहर करन सच्चे पातशाह, अल्लाह ताला ओ राम ओ वाहेगुरु ओ भगवान जी ने शायद चंगे लिए ये कार्ज करवाया। भैन दे मन च बस के दलजीत कौर दे पहला सेवा करवाई, हुण साडे सुपनिआं दे घर च पहुँच गई ओ भैन, ते हुण नैक्सट स्टैप आ जिहड़ा ओ तुहाडे घर तक पहुँच गई है भैन। तुहाडे हत्थ दे विच जिहड़ा फड़िया होया इक फोन आ, ये तुसीं इहनूं यूज़ करके इस सुरैया की जिंदगी बदल सकते हो, सुरैया का घर लभ सकते हो। तो जे यही भैन सड़कों पर कितने इदा तुरी फिरती होर महीना खंड दस भी दिन इन्नी गर्मी च प्रैगनेंट लेडी का पता नहीं की बनना सी। तो फिर जोड़े दरिंदे लोग साढ़े समाज घूमते आ उन्होंने कोई फर्क नहीं पैंदा भी वह प्रैगनेंट आ जा नहीं है, असं हर रोज़ खबर सुनते हैं तो पढ़ते हैं तो देखते हैं। बस साढ़िया इन बेनती है, आने चार लफ्ज लिखे आ, एक की लिखा तुसी प्लीज़ सानू तो समझ नहीं आई, शायद उन्हें मलयालम भाषा ज किसी होर भाषा च लिखा बोलिया हो, कन्नड़ भाषा चा, पर कदे कदे वो इस तरह के लफ्ज भी बेच बोल रही है जिमें किसी कन्नड़ तेलुगु तमिल इस तरह की लैंगुएज हो। बस साडिया हाथ जोड़ के तुहानू यही बेनती वा भी नंबर ते संपर्क करो जां फिर शेयर करो। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतह। नहाउण लग गए, कपड़े कढ़ा दो क्योंकि जसी हाँ।